तो हेलो गाइस, मैं जो है आपके लिए आज कोई अर्निंग ऐप नहीं लाया हूँ। आज मैं बल्कि कुछ दूसरा चीज़ लाया हूँ। आप देखते हो कि बड़े बड़े यूट्यूबर जैसे अमित भड़ाना, बीबी की बाइंस, आशीष चंचलानी, उसके बाद और भी बड़े बड़े होते हैं यूट्यूबर। उन लोग का जो बैकग्राउंड का फ़नी टोन है उससे आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो बिना कॉपीराइट लगे हुए। तो मैं आज आपको वो पूरा जो है साउंड सिस्टम दिखाऊंगा। तो मेरा जो वीडियो में आपको आगे जाके दिखेगा नंबर 1 नंबर 2 करके 40 या 49 आपको जो है फ़नी टोन मिल जाएगा। तो फ़नी टोन मिलने के बाद आपको उसमें कैसे जो है आपको करना होगा। तो नंबर 1 आएगा, नंबर 2 आएगा, ऐसे करके आते ही जाएगा। तो आपको अगर समझ लीजिए आपको 5 नंबर आया है, उसको आपको अच्छा लगा उसका काम, तो उसका डिस्क्रिप्शन में 5 नंबर मिल जाएगा। तो उसके जाके आपको डाउनलोड कर लेना होगा। तो आपको डाउनलोड अभी कैसे करना होगा मैं अभी दिखाऊंगा। पूरा वीडियो को डाउनलोड करके काटने का ज़रूरत नहीं है, आपको थोड़ा थोड़ा क्लिप मिल जाएगा। 48 लिंक रहेगा, आपको जो अच्छा लगे वहाँ पे 1-2 करके लिखा हुआ पूरा दिया हूँ। बहुत मेहनत से ये वीडियो बनाया हूँ मैं। तो आप लोग जो है थोड़ा इस वीडियो को शेयर कर दीजिए जो बाइंस बनाना चाहते हैं, या फिर उनमें फ़नी कोई भी चैनल में लगा देते हैं ना। तो मैं देख सकते हो यहाँ पे जैसे NCS का म्यूज़िक लिंक दिया है, उसे मैं कैसे डाउनलोड करना है मैं पूरा लिंक दे दूँगा। ये मेरा दूसरा जो वीडियो है तो उसमें 48 मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक कर देना होगा। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे थोड़ी देर लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद आपका यहाँ पे स्क्रीन ऑन हो जाएगा। तो वहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, स्क्रॉल करके नीचे जाना है। जाने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हो क्लिक हेयर टू कंटिन्यू, तो उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना होगा। होने के बाद यहाँ पे 2-3 बार क्लिक करने के बाद ऊपर में जो है लोडिंग हो जाएगा स्क्रीन पे। तो यहाँ पे नहीं हुआ है मेरे को। तो मैं सब वीडियो में बताता हूँ, यहाँ पे नेटवर्क का बहुत पंगा है। कितना बार मैं बोल चुका हूँ, कंप्लेन दे चुका हूँ, तब पर भी यहाँ का जो नेटवर्क उतना अच्छा ठीक ही नहीं होता है। तो देख सकते हो ऊपर में स्क्रॉल होने के बाद आप नीचे जाइए। जाने के बाद यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे और नीचे चला जाता हूँ, सॉरी यहाँ पे चला जाता हूँ। देख सकते हो यहाँ पे, देख सकते हो यहाँ पे सेकंड जो है यहाँ पे 12 सेकंड का एक टाइमर रहेगा। वो टाइमर कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे जो गेट लिंक का ऑप्शन दिख रहा होगा वो आपका सामने ऐसे ही ओपन हो जाएगा। तो आपको गेट लिंक पे क्लिक कर देना होगा। होने के बाद देख सकते हो आपको जो सॉन्ग मैंने यूज़ किया था यहाँ पे आ गया है यूट्यूब में। आपको सर्च का भी ज़रूरत नहीं है, कुछ परेशानी नहीं होगा। और वैसे ही सब लिंक में आपको छोटा छोटा वीडियो जो है मिल जाएगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। मैं मिलता हूँ आपको It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. Run. उम्र सारी Oh no! गपदा पदा पदा प गपदा सा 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 गपदा पदा पदा
It's not what it looks like. It's not what it looks like. उठाइए ना, उठाइए ना, उठाइए ना, उठाइए ना, उठाइए ना। I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and